स्ट्रेटनर इतना ज़्यादा पसंद नहीं आया इसमें। हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल कायनाथ्स ग्लैमर। और इफ़ यू डोंट नो मी देन आई एम कायनाथ एंड आई मेक वीडियो रिलेटेड टू ब्यूटी, मेकअप, DIY, हेयर केयर, स्किन केयर एंड लॉट्स मोर। तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर लिया है तो प्लीज़ टू सब्सक्राइब राइट नाउ। आई वांट कि थोड़ा सा वो सब्सक्राइबर का जो काउंट है वो थोड़ा सा रेज हो जाए, तो प्लीज़ रेड कलर का बटन होगा उसे प्रेस कर दीजिए। बाजू में एक बेल आइकन भी आ जाएगी, ऑफ कोर्स वो रेड कलर का बटन प्रेस करने के बाद ही बेल आइकन आएगी, तो उसे भी हिट कर लेना और आपको सारे नोटिफिकेशन मिलेंगे जब भी मैं न्यू वीडियो पोस्ट करूँगी। सो या प्लीज़ डू इट। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो जाते जाते लाइक कर देना और प्लीज़ कमेंट करना। अगर आप न्यू सब्सक्राइबर है तो प्लीज़ डू कमेंट, लेट मी सी कि कौन न्यू मेंबर जो है, कौन है न्यू मेंबर जो हमारी फैमिली में जुड़ चुका है। तो प्लीज़ डू कमेंट, डू नॉट फॉरगेट टू कमेंट। एंड अगर आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगी वीडियो तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, पैसे बिल्कुल नहीं लगेंगे, इट्स फ्री ऑफ कॉस्ट। तो चलिए बात करते हैं आज के वीडियो की। तो आज हम करने वाले हैं रिव्यू। अगेन मैं जो रिव्यू करने वाली हूँ वो है एक हेयर मशीन। दिस इज़ बाय अ ब्रांड वेगा। दिस इज़ द वेगा 3-in-1 हेयर स्टाइलर। तो आपने काफ़ी बार देखा होगा अमेजोन, नायका वगैरह पे। तो इस तरीके से ये मशीन है, आप देख सकते हो पिक्चर में कि किस तरीके से दिखे। ऑफकोर्स सोनम कपूर इज़ हियर, तो आई होप उसने ऐड किया होगा, बट या दिस इज़ हाउ द मशीन लुक्स लाइक। ये उसकी आउटर पैकेजिंग है, कार्डबोर्ड पैकेजिंग है। इसके अंदर आपको एक लीफलेट मिल जाती है वारंटी कार्ड के साथ, वारंटी कार्ड ही होता है। ब्रांड आपको 2 इयर्स की वारंटी देती है, तो या दैट्स ग्रेट। उसके अलावा यहाँ पे बॉक्स पे इट्स रिटर्न के ये क्या है 3-in-1, ठीक है। तो दिस इज़ अ कर्लर, स्ट्रेटनर एंड अ क्रिम्पर। तो अगर आप कोई ऐसे पर्सन हो जिनको ये तीनों चीज़ों की ज़रूरत है, स्ट्रेटनर, क्रिम्पर एंड कर्लर, तो आप ज़रूर ये ग्रैब कर सकते हो। इसका जो प्राइस है वो यहाँ पे, क्योंकि मैंने इसे लिया था 1.5 साल पहले, तो इसका जो प्राइस यहाँ पे मेंशन किया गया है वो है 1599। बट मोस्ट प्रोबेबली आपको ये ऑफ़र में मिलती रहती है, तो प्लीज़ चेक कर लेना। मैं नायका और अमेज़ॉन दोनों का लिंक प्रोवाइड कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एफिलिएट लिंक नहीं है तो आप बिंदास जाके देख सकते हो। पता नहीं मुझे प्राइस में इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हुआ है, तो मैं जो भी है वो अपडेट कर दूंगी, तो आप देख सकते हो। उसके अलावा आपको ऑफलाइन स्टोर्स में भी मिल जाएगी। मैंने मेरे स्टूडेंट से सुना है कि ये डीमार्ट वगैरह में भी अवेलेबल होती है, बट आई हैव नॉट सीन एनीवेयर टिल नाउ। तो या तो आप लोग चेक कर सकते हो वो। उसके अलावा यहाँ पे इट्स रिटर्न दैट इट हैज़ पावर लेड इंडिकेटर, एक पावर लेड इंडिकेटर है, इजी लॉक सिस्टम है एंड 360 स्विल क्वाड है। तो या और उसके अलावा सी आई जस्ट सेड ये 2 इयर्स की वारंटी है। बटन दिया गया है स्विच ऑन और स्विच ऑफ करने के लिए, और ये सिरेमिक कोटेड है एज इट सेज, ठीक है। तो इतनी सारी क्वालिटी है, तो चलिए देखते हैं ये क्वालिटी एक्चुअली जो ब्रांड ने क्लेम किया है वो करेक्ट है या नहीं। तो चलते हैं इनसाइड से ये मशीन किस तरीके से दिखती है। तो इनसाइड से ये मशीन कुछ इस तरीके से दिखती है। ब्रांड का नेम यहाँ पे है और ये बहुत प्यारी खूबसूरत सी मशीन है, ब्लैक गोल्डन कलर में। तो इस तरीके से ये दिखती है इनसाइड से। बहुत अमेजिंग है अपनी वैनिटी में रखने के लिए। उसके अलावा यहाँ पे आपको बटन दिख जाएगा, ये एक ऑन ऑफ बटन है जहाँ से आप ऑन और ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे लाइट है, ठीक है। तो अगर आप ऑन करोगे तो यहाँ रेड लाइट जलेगी, और ये है इसका सबसे मेन बटन जो जिस तरीके से पूरी मशीन फंक्शन होती है। जब इस बटन को प्रेस करेंगे तो सबसे पहले हम लोगों का स्ट्रेटनर ओपन होगा। तो इस तरीके से हम लोगों का स्ट्रेटनर दिखता है कुछ इस तरीके से। उसके बाद हमें इसे लॉक करना है और यहाँ से हम लोग पुश करेंगे। जब इसको अच्छी तरीके से टाइटली पुश करना है आपको, तो आपका क्रिम्पर जो है वो ओपन हो जाएगा। कुछ इस तरीके से दिखता है हम लोगों का क्रिम्पर। और जो बटन है आप देख सकते हो, यहाँ से ये पूरा अंदर चलेगा और यहाँ से बाहर है। तो इसको हम लोग को मिडिल में प्लेस करना है। अगर हम लोग इसको मिडिल में प्लेस करेंगे तो ये मशीन टोटली लॉक हो जाएगी और आप इसे एज अ कर्लर यूज़ कर सकते हैं। कर्लर की साइज़ अगर मेरे अकॉर्डिंग जाओ तो ये 25 की साइज़ है। तो आपको लूज कर्ल्स या फिर बीची वेवी कर्ल्स, इस तरीके की कर्ल्स मिल सकते हैं, टाइट कर्ल्स बिल्कुल नहीं मिलेंगे। तो
तो स्टार्ट करते हैं इसके स्ट्रेटनर के साथ। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ इसका स्ट्रेटनर किस तरीके से वर्क करता है। तो अकॉर्डिंग टू मी इसका जो स्ट्रेटनर है, मुझे अगर मैं बोलूँ तो मुझे क्रिम्पर एंड कर्लर अच्छा लगता है, बट स्ट्रेटनर इतना ज़्यादा पसंद नहीं आया है। इसमें आपको बहुत ज़्यादा प्रेस करना पड़ता है, छोटे छोटे सेक्शंस में वर्क करना पड़ता है। ऑफकोर्स आपको बहुत छोटा सेक्शन, जैसे देख रहे हो आप वीडियो में मैंने लिया है, बहुत छोटे सेक्शन में आपको इसको स्ट्रेट करना पड़ेगा, और ये आई थिंक टाइम लेगा थोड़ा सा, तो मुझे इतना खास नहीं लगा। बात करते हैं हम लोग अगर इसके क्रिम्पर की, तो ये क्रिम्प बहुत अच्छी तरीके से करता है। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने एक स्मॉल पोर्शन उठाया है और ये अच्छी तरीके से क्रिम्प हो रहा है। तो क्रिम्पर बहुत इजीली वर्क करता है, बहुत अच्छे से वर्क करता है और बहुत अमेजिंग है। उसके बाद बात करती हूँ मैं कर्लर की, तो आप देख सकते हो कि मैं किस तरीके से कर्ल कर रही हूँ। मैंने आपको जैसे बताया कि ये एक लूज कर्ल या फिर बीची वेवी कर्ल्स ही प्रोवाइड करेगा, तो उसी तरीके से वर्क करता है। तो आपने देख लिया कि मशीन किस तरीके से वर्क करती है। तो यस, तो अगर आप कोई एक ऐसे पर्सन हो जो अभी अभी मेकअप एंड हेयर आर्टिस्ट्री सीख रहे हो और अभी अभी आपने स्टार्ट किया है, बिगिनर हो, एक फ्रीलांसिंग आर्टिस्ट हो जो घर में ही प्रैक्टिस कर रहे हो, घर में ही सीख रहे हो, देन दिस इज अ क्वाइट नाइस थिंग, यू कैन गेट इट। क्योंकि आपको जो प्राइस में ये मिल रही है वो प्राइस में अगर आप सिंगल मशीन लेने जाओगे विद अ क्वालिटी एंड अ ब्रांड नहीं मिलेगी आपको। तो या मेक श्योर कि अगर आपको अच्छा लग रहा है, देखो मैं पिछले 1.5 साल से यूज़ कर रही हूँ, मैं इसका क्रिम्पर बहुत यूज़ करती हूँ, क्रिम्पर यूज़ करती हूँ, कर्लर यूज़ करती हूँ। स्ट्रेटनर मैंने जैसे कहा मुझे इतना ज़्यादा नहीं पसंद है, तो स्ट्रेटनर नहीं यूज़ करती हूँ। एंड आई थिंक कि 1599 में आपको और क्या देगा ब्रांड, मतलब अगर आप थोड़ा सा डेडिकेशन दोगे ना, थोड़ा सा टाइम दोगे, वो स्ट्रेटिंग भी कर देगा। बट अगर आपके पास उतना ज़्यादा टाइम नहीं है तो ऑफकोर्स ये थोड़ा सा आप लोगों के लिए अनोइंग हो सकता है। बट मैं इसे स्टूडेंट्स को रिकमेंड करती हूँ, बिगनर्स को रिकमेंड करती हूँ। इट वर्क्स अमेजिंगली। अभी तक मेरे को कोई भी कंप्लेंट्स नहीं है इससे। बस आपको इसका जो वोल्ट है वो सही वोल्ट में प्लग इन करना पड़ता है और इसको आपको एटलीस्ट 3 to 4 मिनट्स के लिए रहने देना पड़ता है ताकि ये थोड़ी सी गर्म हो जाए। इसकी जो डाउन साइड है वो ये है कि इसमें टेम्परेचर नहीं है, तो आप टेम्परेचर एडजस्ट नहीं कर सकते। दैट इज़ द डाउन साइड ऑफ दिस मशीन। बाकी सारी चीज़ें ठीक ठाक हैं। तो या अगर आप चाहते हो कि आप इसे लो, तो मैं मोस्ट प्रोबेबली जो भी जहाँ पे भी ऑनलाइन अवेलेबल है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, और अगर आपको ऑफलाइन मिलती है तो आप ऑफलाइन भी ले सकते हो। आई होप आप लोगों को मेरा ये रिव्यू हेल्पफुल लगा होगा। अगर हेल्पफुल लगा है तो मेक श्योर कि आप लाइक कर दें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के, ऐसे फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जो मेकअप एंड हेयर आर्टिस्ट्री करना पसंद करेंगे, तो उनके साथ ज़रूर शेयर करिए। और या आई होप आप लोगों को मेरा वीडियो, मेरा लुक जो है मेकअप लुक वो अच्छा लगा होगा। जो भी मैंने प्रोडक्ट्स अप्लाई किए हैं मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका डिटेल दे दूँगी। मैंने एग्जैक्टली शूट नहीं किया है लुक, क्योंकि मैं कुछ प्रोडक्ट्स ट्राई कर रही थी तो मैंने शूट नहीं किया है, बट जो भी होगा मैं आप लोगों को अपडेट देती रहूँगी। अगर आप लोगों की कोई वीडियो रिक्वेस्ट है तो मेक श्योर कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कीजिए, मैं आप लोगों को वहाँ पे भी रिप्लाई कर दूँगी। तो या अगर आप लोगों को कोई कोर्सेज की रिगार्डिंग एनी कुछ भी डिटेल्स चाहिए तो आप इंस्टाग्राम पे हेड ऑन कर सकते हैं और वहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे कोर्सेज के बारे में एंड न्यू ऑफर्स के बारे में। मैं आपसे मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप घर पे रहिए, सेफ रहिए, अगर बाहर निकल रहे हैं तो भी सेफ्टी बरकरार रखिए। एंड या आई विल बी मीटिंग यू सून, टिल देन बाय माय लवली एंजल्स।